मॉर्निंग केनता समस्ते बोलते तो यहाँ मत टे भल भी थिला तो बहुत दिन पर वीडियो बनाऊे कहीं मोर आवाज ठीक नहीं थिला एबे तक भी भल नहीं हुए खांसी होच्छे मोटे तो 12 मासी है खांसी आउ कफ भी जाइए तो मुई और मोर बहन बसिक आम दुई लोक चाउल बरा नास्ता करूँ बाकी मैंने समस्त इे सियाड़े थे तो मैं आमर बहन बसिक दुई लोक चाउल बरा नास्ता करूँ कहाँ कर डेमी लगवा ये परी देख देख टिके आमर बाबू के टिके मेडिसिन नहीं खाई जानबार परे उसो डेमी करी खावा पड़े आसे फिर ठंडा पानी थी मेडिसिन के के ठंडा पानी थी खाई सीख इतना टिके सीख दुकान दिया लाल साड़ी पिंदी है बुबेले दिल कर चीबा लाल साड़ी पिंदी करे दिल कर जीसी है देख इटा गुटे देखबो कहाँ मैंडलोरियन इटा अच्छे 3टा सीजन होला केतेटा चैप्टर अछि 24टा चैप्टर अछि 24टा होला के भल भल सीरीज रो ना इच्छा बेले मते जरूर बताबो तो एखन का मोर बहन काम करबोती क्लीन अप करवा अच्छा देखबो का प्रोसेस करवा जी तो एबे इटा मोर क्लीन अप करवार फर्स्ट प्रोसेस गुलाब जल रेटा मुँह के पूछला कहे कि मैला मैली जाती सीट के भल से सफा हेबा बोली करी तारपर ये गोटे हेयर बैंड आनी जिनटा माने कि बाल के भल से सकली करी रहबा बोली करी तापर यहाँ कहना गोटे स्क्रब हाँ स्क्रब लगाला स्क्रब करवा लगी चेहरा के यहाँ स्क्रब करूला चेहरा स्क्रब लगे सारा तारपर यहाँ के मसाज करूला भल से मसाज नहीं कले तार किसी फायदा नहीं न मसाज कर सारा यहाँ तापर यहाँ कपड़ा उदा कपड़ा करथिला से उदा कपड़ा रे यहाँ पोछी देला इटा मोर नाके व्हाइट हेड्स माने थिला सब इटा बाहर करूला बहुत ज़्यादा पेन होता बहुत पेन आखिर पेन भी बाहरी जाऊला तो मैं यहाँ कले कले कर कहूली हेती कर कहूली बहुत पेन हेसी मतलब तो बहुत पेन होता बड़ा मुश्किल थी कंट्रोल करी तारपर एतके पछे कहली हेते हेते करनी रे बाउनी पारे कहली बोले फिर भी एटा टिके जस्ट करदेला तापरे फिर पछे का मना करलिनी करबू बोले तापर एटा करी कुरा सारला तापरे नाकटा करी सारला परे से एटा लोअर लिप रो तले जेन है जगहटारे भी हेनु भी हेन्ता व्हाइट हेड्स टाइप रो बाहरी गेला तो हेटा भी सब बाहर कला पूरा मोर नाक पूरा लाल हो था बहुत कैमरा रे हेतकी जना नहीं पड़ुवा लेकिन हो जाइला तारपर ये गोटे क्या क्रीम टे लगाले जे मैं भी नहीं जानी एटा लगे करी तारपर मसाज करला एटा क्रीम ना लगे पुछी पुछा सारला पर यहाँ होममेड हल्दी बेसन दही गोटे फेस पैक बनईला जेनटा एटा मोर फेस रे लगेदेला तापर यहाँ फेस रे लगे सारला तापर यहाँ सुखीगला ताके भल से टिके उदा कले जे छाड़वा ना तो फास्ट उदा करदेला तापर यहाँ पोछीदेला पोछी पुछा सारला पर यहाँ ऑरेंज पिलअप मास्क जेनटा कि नमर गार्नियर बोधे सेटा लगाला सेटा लगे लुगा सारला पर सेटा सुखिक ताके छोड़ेदेली छोड़े छुड़ा सारला पर यहाँ मैं गाधी पलाली गाधी उधा सारला पर आसली यहाँ मोर दीदी के कहली मेकअप कर देता से मेकअप करूला मोर मामार बिहार में सेम ड्रेस पिंधि बराती रे तो मैं फोटो उठे नहीं पारी तो मैं कहली मुझे सेम ड्रेस पिंधि आ मत मेकअप कर दे भल से जे मैं फोटो उठाबी बोली कर
मेकअप कर दउथला मते सब इटा फाउंडेशन काଣା काଣା प्राइमर मॉइस्चराइजर सब लगाला ब्लश फ्लश आई शेडो सब मोर गाले बहुत ज़्यादा ब्लश लगे देथिला बेले पूरा बहुत रेड हो जाई मुई केबे भी हेतकी मेकअप करेनी तो कम कम करसी माने बिहाघर हेले ही करसी प्राय आ हेन्ता तो कहीं जीवार थिले भी क्रीम पाउडर में यूज ही नहीं करे जस्ट मॉइस्चराइजर लगाले लगाबी या तो टिके टिकली टिके माखी देबी गुटे ब्लैक कलर आउ हेन्ता लिप बाम लगेकरी माने भेसलिन थिबा या तो लिप बाम जेन एसिड हड़ा लगाबी आउ मुई हेन्ता किछि काजल लाइनर फाइनर हेते लगेकरी लिपस्टिक जानी मते पसंद नहीं लागे बहुत कम बिहाघर हेले ही प्राय सजी हेसी तो ए दिन बेसी टिके लाल हिला ब्लश तो मते टिके ऑर्डर लागुथिला म्हणजे कि मुई एते मेकअप हुएनी ना मते बेसी ज़्यादा बहुत वाला मेकअप भनी लागे मते नॉर्मल मेकअप पसंद लागसी तो टिके हे दिन बेसी टिके रेड ही जाइथिला एटा मस्करा लगे देला आ मते मझी मझी खाली खांसी बहुत होथला बहुते खांसी होछे मोर केबे छाड़बा जे कि जिन एबे तक भी नुए छाड़े खांसी भल से सब बेले खाली खांसी होतिसी जेतले देखले खाली खांसुचे केबे छाड़बा जे कि जिनचे तापर एटा आईर मेकअप कर सारला पर एटा लाइनर लगौथिला मुई तो आखि एन्ना खुली देइथिली भल से सुखिनी थिला तो आखिरे भी मोर बहुत थर लागी जाइथिला एटा पुछुथिला जेते ड्रेस रे फोटो भी उठे छे वीडियो भी बनै छे तो आपण मन को शॉर्ट्स रे मी छाड़बी जेतेले आपण माने देखले मते बतावे केनता दिसुथिला जे भल दिसुथिला कि नहीं मते तो टिके बेसी हाई मेकअप हेगला लेखा लागुथिला काजे कि ब्लश लागिर बोलिकरी बेसी नहीं तो ठीक ही थिला बाकी सब खाली ब्लश टा बेसी हेगला बोली तो मुई शॉर्ट्स वीडियो छाड़बी बेले मते बतावे केना लागुथिला जे मते तो टिके हाई हेगला लेखा लागला ब्लश टा मुई सबको पचे बोलथली बेसी टिके लाल हेगला के मुई एते केबे भी ब्लश यूज नहीं करे बहुत कम थरे दी थर यूज करथिबी बाय चांस नहीं तो केबे एते यूज नहीं करे मोर भाई तो कहूला तु बिना मेकअप रे पछे बेसी भल मेकअप रे भल नहीं दिसवार बोलिकरी कहूला ना तापर एटा हाथ के अंदा करी मैं परी हूँ मैं कहीकरी एटा कहूली मेकअप स्प्रे एटा तापर लगाला जेड़ा बोली हेते पाखुनी टिके दूर लगासन कम कम लगासन बोलिकरी तापर एटा फोटो शूट करी जाइथिलु तारटा मोटा फोटो गोटा उठे सालु एटा दी पहरे तारटा फोटो उठे जाइथिलु तो हेड़ा फूल फुला काଣା आनी उना करे मोर बहन दउथिला से क्या सागुन गछ कि क्या गछ हेड़ा फूल के आनी दउथिला तो मोर वीडियो केंदा लागला काଣା लागला जे कमेंट करी मते जरूर बताबे लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करबे एटा मेकअप लागिर बोली मोर गालटा एंता हे जाइथिला।